दोस्तों पेट्स ना इंसान से भी ज़्यादा इमोशनल होते हैं। ये मेरा जो हमारा पेट्स है ना बडी, अभी ये देखो मैं ऑफिस से आ रहा हूँ, देखो सीधे अंदर बताने आ रहा हूँ मम्मी को कि पापा आ गए, दरवाज़ा खोलो। ये देखो जैसे मैं अंदर आऊँगा अब देखना इसकी हरकतें। ये देखो अब मैं जब तक इसके साथ ना 10-15 मिनट स्पेंड नहीं करूँगा ना, ये मेरे को ना परेशानी करता रहेगा। अब देखो मैं अभी चुपचाप उधर खड़ा हो गया तो अब ये मेरे पर भौंक रहा है, अब मेरे को काटने आएगा कि तुमने मेरे को प्यार क्यों नहीं किया। अब ये देखो। तो दोस्तों पेट्स ना सच में बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं और आपसे बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं, और ये तो मेरे से बहुत ज़्यादा अटैच है। जब तक मैं इसके साथ 5-10 मिनट इसको प्यार नहीं करूँगा, लाड प्यार, तब तक ये ना मेरे को छोड़ेगा नहीं। तो दोस्तों अगर आप बडी की वीडियो देखते हैं तो बडी की वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, और इसी तरह बडी को मोटिवेट करो अच्छी वीडियो बनाने के लिए। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।